Hi, hello, each and everyone. वेलकम टू लक्ष्मी ब्यूटी वर्ल्ड मुंडरकी। आज हम स्ट्रेट कट के बारे में डिटेल से आपको बता रहे हैं। लंबे बालों को स्ट्रेट कट बनाने का पूरा तरीका, पूरा फुल वीडियो आज हम बताने जा रहे हैं। इसीलिए अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले वीडियो का सब वीडियोस आपको इजी से मिल जाएंगे। तो फिर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। हमारा कटिंग आपको लाइक होने के बाद लंबे बालों का स्ट्रेट हेयर कट आज हम बताने जा रहे हैं। पहले हम वेप्रॉन डालने का है। कस्टमर के ऊपर बाल नहीं गिरना, इसके लिए वेप्रॉन ज़रूरी है। और हम वेप्रॉन डालने के बाद हेयर्स को पीछे लेना चाहिए। वेप्रॉन में नहीं अटकना चाहिए हेयर, ऐसे हमको सीधे लेना पड़ता है। आज का हमारा ये वीडियो कमाल का है, लंबे बालों का है। देखिए लंबे बालों का स्ट्रेट कट कैसे किया जाता है, इसमें हम सब डिटेल से दिखाते जाएंगे। और इससे आपको कुछ ना कुछ हेल्प हुआ है तो कमेंट ज़रूर कीजिए। देखिए कैसे फर्स्ट हम मांग निकाल के बालों को स्ट्रेट करके कोम करने है। कोम्बिंग बहुत नीट होना चाहिए तो कटिंग बहुत नीट होगा। यही एक वीडियो नहीं, बहुत ही वीडियो हमने अपलोड किया है और आगे भी करते जाएंगे। इसीलिए बोल रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए। आपको भी हमारे वीडियो से कुछ अच्छे कटिंग्स मिल जाएंगे। आप घर बैठे ही कटिंग कर सकते हैं। देखो हमने स्प्रे किया। स्प्रे करने के बाद अच्छी तरह से बालों को स्प्रे करना चाहिए पहले। अब गीले बाल रहे तो कटिंग बहुत अच्छा होता है, इसके लिए स्प्रे करना बहुत ही ज़रूरी है। अब देखिए स्प्रे तो हो गया। अब कोम्बिंग हमको बहुत नीट से कोम्बिंग करना है। कस्टमर को इरिटेट नहीं होना चाहिए, ऐसे हमको कोम कर लेना चाहिए। कान के पीछे से, फिर मिडल से, फिर साइड से अच्छी तरह से हमको कोम करके कस्टमर को पूछना चाहिए कितने बाल आपको कट चाहिए करके। कस्टमर के इच्छा अनुसार हमको कटिंग करना चाहिए। जितने बाल वो बोले रहते हैं उतना ही हमको कट करना है। हमको स्ट्रेट कट करने से पहले 3 भाग कर लेना चाहिए। देखिए 3 भाग हम कर ले रहे हैं। 3 पार्ट से हम स्ट्रेट कट करेंगे आज। पहले हमको मिडल पार्ट कोम करके जितना कस्टमर बोले हैं उतना ही हमको मिडल पार्ट कट कर लेना है। देखिए लेंथ जितना कस्टमर बोले उतना हमने कट किया है। ठीक उसी तरह और एक पार्ट भी हमको लेने का है। और 2 पार्ट सीधे मिडल पार्ट के सीधे तरीके से हमको कट कर लेना चाहिए। देखो कितना अच्छा कट हुआ है, स्ट्रेट बिल्कुल लग रहा है। और थोड़े बहुत ऊपर नीचे हुए रहे तो और थोड़ा कोम करके हमको देख लेना चाहिए कि कहीं बाल ऊपर नीचे नहीं हुए। अगर हुए हैं तो और थोड़े बाल फिंगर के मिडल से लेके नीचे खींच के
ठीक तरीके से और थोड़े बाल निकाल के कट करना है। देखिए इस तरह 2 फिंगर्स में बाल लेके ठीक तरीके से हमको कट करना है। और इनको सेटिंग नहीं चाहिए, ओनली कटिंग चाहिए। इसके लिए कटिंग ही काफ़ी है इनके लिए। जो नीचे ऊपर है वो हेयर्स कट कर रहे हैं हम। अब देखो स्ट्रेट हेयर कट क्लियर। हमने एप्रॉन निकाला। कस्टमर देखिए बाल कितने अच्छे सुंदर दिख रहे हैं आफ्टर कटिंग। बिफोर कटिंग कैसे लग रहे थे, आफ्टर कटिंग कैसे लग रहे हैं। थैंक यू वेरी मच।